Good morning everyone, welcome to the lecture of Foundation Engineering. In today's lecture we are going to start a new chapter, that is pile foundation. So before going to start this chapter, we will see what is pile. So a pile is a slender structural member made of a steel, concrete, wood or a composite material. So a pile is either driven into the soil or a form inside by excavating a hole and filling it with the concrete. So pile can be made cast in situ and precast. So in the case of a strata of a good bearing capacity is not available near the ground and the foundation of the structure has to taken deep with the purpose of attaining a bearing stratum which is suitable in all aspects. So the most common forms of a deep foundations that are a pile foundation, caissons and cofferdams. So basically pile foundations are intended to transmit a structural load through the zone of a poor soil to a depth where the soil has desired capacity to transmit the load. Piles are somewhat similar to columns in a loads developed at a level are transmitted to a lower level, but piles obtain a lateral support from the soil in which they are embedded, so that there is no concern with regard to buckling, and it is in a respect they differ from a columns. Piles are relatively long. The piles may be driven or placed vertically or with a batter. Pile foundation usually consists of a number of piles which together supports a structure. So basically this was an introduction of a pile and pile foundation. So in this lecture we are going to study about the uses, selection of a pipe and type of a pipes. We will see a pipe spacing, group of pipes and efficiency of a group of piles. Pile cap, pile show, load test on a piles, pile driving and pulling of piles, loads on a piles, causes of failure of a pile and pile driving formulas. So these all things we are going to study in this today's lecture. So foundations are a structural component used to support a column and transfer load to the underlying soil. So ये सब हम लोगों को पता ही है कि basically foundation का work क्या होता है. तो जो ऊपर से स्ट्रक्चर का लोड आता है उसको ट्रांसफर करना होता है सॉइल के अंदर. सो बेसिकली देयर आर टू टाइप्स ऑफ फाउंडेशंस, सैलो फाउंडेशन एंड डीप फाउंडेशन. सो सैलो फाउंडेशन वी हैव सीन इन अर्लियर लेक्चर. नाउ इन टुडेज लेक्चर वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द पाइल फाउंडेशन, दैट इज कम्स अंडर अ डीप फाउंडेशन. सो एज आई हैव सेड अर्लियर, देयर आर अ कॉमन टाइप्स ऑफ डीप फाउंडेशन, देयर आर अ पाइल फाउंडेशन, कैशंस और अ कॉफरडैम्स. So when the depth of a foundation is more than a width of the foundation, then it is termed as a deep foundation, right? So if desired soil bearing capacity is not available at a shallow depth, the foundation of the structure is to be taken to a more depth, right? Usko more depth pe le jana padta hai. So basically pile foundations are used extensively for support of a buildings, bridge and other structures to transmit a structural load to the ground and to avoid excess settlement or a lateral movements, right? So they are very effective in a transferring structural load through a weak or a compressible soil layers into the more component soils and rocks below. So a slender structural member consisting of steel or a concrete or a timber, so it is installed in the ground to transfer a structural load to soils at some significant depth below the base of the structure. So आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये एक building बनाया हुआ है जिसका base है, उसके नीचे ये pile driven की जाती है. So pile के different different materials भी होते हैं, जैसे कि concrete की हो सकती है, timber की हो सकती है, वो steel की भी हो सकती है, ठीक है. So our building is rested on a weak soil from our purpose building. So we have to do construct the piles, and piles are a structural member that are made of a concrete, steel and timber as we have seen earlier. So जैसे कि ये एक ground surface है, ठीक है, तो ground surface के under में ये pile driven की जाती है, उसके ऊपर pile cap provide करते हैं,
सो ये आप देख सकते हो, ये वीक सॉइल है, ये बैरिंग स्ट्रेटम है। तो जब जब तक आपको बैरिंग स्ट्रेटम नहीं मिल जाता, तब तक आपको पाइल्स प्रोवाइड करनी है, उसके ऊपर पाइल कैप आएगी और उसके ऊपर आपके स्ट्रक्चर का लोड आएगा। सो ये फिगर, दिस फिगर शोज अ बेसिक फंक्शन ऑफ द पाइल फाउंडेशन। Now we will see functions of a pile. So as with the other type of the foundation, the purpose of a pile foundation is to transmit a foundation load to the solid ground and to resist a vertical, lateral and uplift load. ठीक है, तो सबसे पहले जो बेसिक फाउंडेशंस होते हैं उसका भी सेम काम होता है कि ट्रांसमिट करना होता है लोड को ग्राउंड पे। पर पाइल का क्या काम है? ट्रांसमिट द फाउंडेशन लोड टू द सॉलिड ग्राउंड, ठीक है, एंड टू रेजिस्ट वर्टिकल, लेटरल एंड अपलिफ्ट लोड। अब हम लोग देखेंगे यूजेस ऑफ अ पाइल्स और उसको बोल सकते हैं नेसेसिटी ऑफ अ पाइल फाउंडेशन। ठीक है, दोनों में एक ही आंसर आएगा, यूजेस ऑफ द पाइल फाउंडेशन एंड नेसेसिटी ऑफ अ पाइल फाउंडेशन। ये क्वेश्चन मोस्ट आईएमपी है जीटीयू एग्जामिनेशन के लिए। लोड ऑफ अ सुपर स्ट्रक्चर इज अ हैवी एंड इट्स डिस्ट्रीब्यूशन इज अनइवन। तो तब हमें क्या करना पड़ता है? पाइल फाउंडेशंस, मतलब कि मैं ये जो कंडीशंस बता रही हूँ, सो पाइल फाउंडेशन आर प्रीफर इन अ फॉलोइंग कंडीशंस। ये सारी कंडीशन में पाइल फाउंडेशन हम लोग यूज करेंगे। तो फर्स्ट कंडीशन है लोड ऑफ अ सुपर स्ट्रक्चर इज अ हैवी एंड इट्स डिस्ट्रीब्यूशन इज अनइवन, राइट? हैवी लोड है और उसका डिस्ट्रीब्यूशन अनइवन होता है, तब हम लोग क्या करेंगे? पाइल फाउंडेशन प्रोवाइड करेंगे। द टॉप सॉइल हैज पुअर बेरिंग कैपेसिटी। तो टॉप सॉइल जो होती है उसकी बैरिंग कैपेसिटी पुअर होती है, तब हम लोग पाइल फाउंडेशन यूज करते हैं। द सब सॉइल वाटर इज हाई सो दैट पंपिंग ऑफ अ वाटर फ्रॉम ओपन ट्रेंचेस फॉर अ शैलो फाउंडेशन इज डिफिकल्ट एंड अन इकोनॉमिकल, राइट? तो वाटर लेवल सब सॉइल का हाई होता है तो तब हमें पंपिंग अगर करे तो वो थोड़ा हमें अन इकोनॉमिकल हो जाता है। तो वो वाली कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं? पाइल फाउंडेशन को यूज करते हैं। There is a large fluctuation in a subsoil water level. जहाँ पे subsoil का जो water level होता है उसमें large fluctuations रहते हैं कि कभी कभी कम हो जाता है, कभी कभी high हो जाता है, तो वैसी condition में pile foundation is necessary. Where timbering to the trenches is difficult and costly. मतलब कि जो जगह पे timbering of trenches, वो आपको पता होगा, आप building construction में पढ़ के आए हो, ठीक है, तो वो provide करना uneconomical हो जाता है। वो condition में हम लोग क्या करेंगे? Pile foundation use करेंगे। The structure is situated on a seashore or a river bed where there is a danger of a scouring action of water, right? Seashore होता है या फिर river bed होता है, वो वाली जगह पे अगर हमें स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट करना है तो क्या होता है, वहाँ पे स्कोरिंग एक्शन होने के चांसेस रहते हैं। तो वो कंडीशन में हम लोग क्या करेंगे? पाइल फाउंडेशन प्रोवाइड करेंगे। कैनाल और अ डीप ड्रेनेज लाइंस एग्जिस्ट नियर फाउंडेशन। ठीक है, फाउंडेशन के नज़दीक में कोई कैनाल जा रही है या फिर कोई डीप ड्रेनेज लाइन्स जा रही है, तो वैसी कंडीशन में हम लोग क्या करेंगे? पाइल फाउंडेशन प्रोवाइड करेंगे। द टॉप सॉइल ऑफ एक्सपेंसिव नेचर, राइट? जो टॉप सॉइल होती है उसका नेचर एक्सपेंसिव होता है, मतलब कि अगर गीली हो जाए उसके बाद सूखी हो जाए तो वो एक्सपांड करती है, राइट? तो वैसी कंडीशन में हम लोग पाइल फाउंडेशन यूज़ करेंगे, क्योंकि ऐसे नेचर वाली जो सॉइल होती है उसकी बेरिंग कैपेसिटी बहुत कम होती है। पाइल्स आर यूज फॉर अ फाउंडेशन ऑफ अ ट्रांसमिशन टावर्स, ऑफशोर प्लेटफॉर्म्स विच आर सब्जेक्टेड टू अपलिफ्ट फोर्सेस। ये आप देख सकते हो ये फिगर में, ये जो नीचे आप देख रहे हो ये है पाइल्स। पाइल्स ड्रीवन की गई है फाउंडेशन के पिलो में। यहाँ पे भी ये लाइव फिगर है पाइल फाउंडेशन की। पाइल एप्लीकेशंस, उसको कैसे एप्लीकेट करते हैं? तो लो वेट होता है तब हम सिंपली कंस्ट्रक्ट कर देते हैं बिल्डिंग को। लार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड वेट होता है जब, तब हम लोग ऐसे पाइल के जो फाउंडेशंस होते हैं उसके अंदर ऐसे पाइल ड्रीवन करते हैं, और वेरी लार्ज वेट होता है उसके ऊपर तो पाइल को थोड़ा डीप तक जाने देते हैं। ठीक है, ये है पाइल की एप्लीकेशंस। फैक्टर्स अफेक्टिंग द सिलेक्शन ऑफ अ टाइप ऑफ अ पाइल, राइट? तो यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप
है पाइल फाउंडेशन के, ठीक है। तो हमें कौन से टाइप का पाइल फाउंडेशन सिलेक्ट करना है, तो वो हमें सिलेक्ट करने के लिए बहुत सारे फैक्टर्स कंसिडर करने पड़ते हैं। तो ये सम ऑफ द फैक्टर्स हैं। तो फर्स्ट है नेचर ऑफ अ स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर का नेचर कैसा है, उसकी लोडिंग कंडीशन कैसी है, अवेबिलिटी ऑफ द फंड कैसा है, टाइप ऑफ अ सॉइल एंड इट्स प्रॉपर्टीज़ कैसी है, ग्राउंड वाटर टेबल कैसा है, सेल्फ वेट ऑफ अ पाइल्स कितना है, ड्यूरेबिलिटी ऑफ अ पाइल कितनी है, कॉस्ट ऑफ अ पाइल कितना है, मेंटेनेंस कॉस्ट कितना जाएगा, लेंथ ऑफ अ पाइल रिक्वायर्ड वो भी हमें पता होनी चाहिए, नंबर ऑफ पाइल्स रिक्वायर्ड, फैसिलिटीज अवेलेबल फॉर अ पाइल ड्रीविंग, प्रेजेंस ऑफ अ एसिड एंड अदर मटीरियल्स इन अ सॉइल इट वुड इंजर द पाइल्स। इसके अलावा के भी बहुत सारे हैं, जैसे डिफ़िकल्टीज इन अ पाइल ड्रीविंग, केस स्टडी ऑफ एडजस्टेंट बिल्डिंग्स वो भी हमें देखना पड़ता है। सो अ सिलेक्शन ऑफ अ मटीरियल ऑफ अ पाइल वुड डिपेंड अपॉन द मैग्नीट्यूड ऑफ अ स्ट्रक्चर लोड। सो फॉर अ लाइट लोड टिम्बर पाइल्स कैन बी यूज, वाइल फॉर अ हैवी लोड्स ओनली अ स्टील और अ रेनफोर्स कॉन्क्रीट पाइल कैन बी कंसिडर्ड, राइट। इफ साइट इज सिचुएटेड इन अ वेरी बिजी एंड क्राउडेड एरिया with a structure already constructed in a adjacent area, so only a small and non-replacement piles have to be used for a consideration of a noise and vibration and a good ground displacement. In a loose and medium sand conditions, displacement piles help compact the soil, right? So while in a clay soils, use of a displacement piles may result in a heaving of a soil. So in a clay soils, dense sands, non-displacement piles are preferred, and in a sandy soils, displacement piles are preferred. So वो भी depend करता है कि type of the soil कैसा है, उसकी properties कितनी है, right? Driven piles are unaffected by a groundwater, while bored piles, concreting has to be carefully and monitored when construction is a being carried out below the water table. Water table के अगर बिलो में हम लोग कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो हमें केयरफुली मॉनिटर करना पड़ेगा उसको. सो देर आर लिमिटेशंस ऑफ लेंथ ऑफ पाइल ऑफ अ डिफरेंट टाइप्स, राइट। तो जैसे कि अगर पाइल टिम्बर की हम लोग पाइल कर रहे हैं कंस्ट्रक्ट, तो उसकी 20 मीटर हम लोग लेंथ बना सकते हैं मैक्सिमम लेंथ, एंड अप्रोक्सीमेट उसका डिज़ाइन लोड होता है 300 किलो न्यूटन. अगर ड्रीवन कॉन्क्रीट पाइल्स हम लोग कर रहे हैं तो मैक्सिमम उसकी 30 मीटर लेंथ कर सकते हैं, एंड उसके अप्रॉक्सीमेट डिज़ाइन लोड है 900 किलो न्यूटन. इफ़ वी आर यूजिंग अ बोर्ड कॉन्क्रीट पाइल्स देन मैक्सिमम पाइल लेंथ इज़ अ 45 मीटर एंड अप्रॉक्सीमेट डिज़ाइन लोड इज़ अ 900 किलो न्यूटन. इफ़ वी आर यूजिंग अ स्टील, मतलब कि एच और पाइप टाइप की पाइल यूज़ कर रहे हैं अगर हम लोग, तो उसकी लेंथ हम लोग अनलिमिटेड रख सकते हैं, लेकिन उसका डिज़ाइन लोड कितना आएगा, 1000 किलोमीटर, राइट. ड्यूरेबिलिटी ऑफ अ पाइल डिपेंड्स ऑन अ पाइल मटीरियल एंड एनवायरमेंटल कंडीशन, कि हम लोग पाइल का मटीरियल कौन सा यूज़ कर रहे हैं एंड उसके एनवायरमेंटल की कंडीशन क्या है जहाँ पर हम लोग यूज़ करने वाले हैं. तो टिम्बर पाइल्स आर लाइबल टू रॉट वैन सब्जेक्टेड टू अटेंडिंग अ वेट एंड ड्राइंग. इफ सल्फेट्स आर प्रेजेंट इन अ सॉइल देन कॉन्क्रीट पाइल्स आर लाइकली टू डेट्रोइट द स्ट्रेंथ एंड स्टील इज टू बी लाइकली एरोडेड बाय अ सॉल्ट्स एंड द सिलेक्शन ऑफ अ पाइल मटीरियल मस्ट बी मेड कीपिंग इन माइंड सच अ कंडीशन. सो अल्टरनेटिवली सुटेबल ट्रीटमेंट मस्ट बी गिवन टू द पाइल मटीरियल and protect it from a damage. It is more than alternative for a types of a pile that can be used in a given project, and comparatively install cost must be worked out and most economical alternative chosen. So in many cases the cheapest form of pile may not necessarily result in a cheapest pile installation per meter length. So कभी कभी ऐसा होता है कि हम लोगों ने pile चीपेस्ट पसंद की है लेकिन उसका इंस्टॉलेशन थोड़ा कॉस्टली हो जाता है, राइट. सो वो भी हमें ध्यान रखना है वाइल चूजिंग अ टाइप ऑफ पाइल. सो दीज ऑल आर फैक्टर्स दैट अफेक्ट द सिलेक्शन ऑफ अ टाइप ऑफ पाइल. सो वो हमें ध्यान रखने हैं. अब हम लोग देखेंगे डिफरेंट डिफरेंट क्लासिफिकेशंस.
ये जो टाइप्स ऑफ पाइल्स कौन से होते हैं उसको अलग अलग क्लासिफिकेशन में डिवाइड किया है। हम लोग डिफरेंट डिफरेंट क्लासिफिकेशंस देखेंगे। तो सबसे पहले है क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन अ फंक्शन और अ यूज़, ठीक है। उसका फंक्शन और यूज़ के अकॉर्डिंगली उसको डिवाइड किया है। तो फर्स्ट है बेयरिंग पाइल्स एंड एंड बेयरिंग पाइल्स, सेकेंड है फ्रिक्शन पाइल्स एंड स्किन फ्रिक्शन पाइल्स, थर्ड वन है शीट पाइल्स, फोर्थ वन है टेंशन पाइल्स और अपलिफ्ट पाइल्स, फिफ्थ वन है एंकर पाइल्स, सिक्स है बैटर पाइल्स, सेवन है फेंडर पाइल्स, एट है कॉम्पेक्शन पाइल्स। सो दीज ऑल आर कम्स अंडर क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन अ फंक्शन और अ यूज। सो वी विल सी ईच ऑफ वन। द सेकेंड क्लासिफिकेशन इज अ क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन मटीरियल, कि कौन से टाइप की मटीरियल, कौन से मटीरियल की बनी हुई है। सो दैट इज अ टिम्बर पाइल्स, कॉन्क्रीट पाइल्स, कंपोजिट पाइल्स, स्टील पाइल्स एंड सैंड पाइल्स। सो आप फिगर में देख सकते हो, ये है टिम्बर, फर्स्ट वन टिम्बर वाली पाइल है, ये है स्टील की पाइल, ये स्टील एच टाइप की पाइल, ये है कंक्रीट, ये प्रीकास्ट कंक्रीट है एंड ये कंपोजिट है, कि हाफ वो स्टील की बनी हुई है, हाफ कंक्रीट की बनी हुई है। क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन अ मेथड, कि कौन से मेथड से हम लोगों ने बनाई है। तो ड्रीवन पाइल आती है, ड्रीवन एंड कास्ट इन सीटू पाइल्स, बोर्ड एंड कास्ट इन सीटू पाइल्स, स्क्रू पाइल्स एंड जैक्ट पाइल्स। अब हम लोग सारे क्लासिफिकेशन जो हम लोगों ने आगे देखे उसके अंदर जितने भी नंबर ऑफ पाइल्स थे उसको हम लोग ईच एंड एवरी एक एक देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे एंड बेरिंग पाइल्स। सो दीज पाइल पेनिट्रेट थ्रू द सॉइल एंड देयर बॉटम और टिप्स रेस्ट ऑन अ हार्ड स्ट्रेटा एंड दीज पाइल्स एक्ट एज अ कॉलम एंड द सॉफ्ट मटीरियल सराउंडिंग द पाइल प्रोवाइड्स सम लेटरल सपोर्ट्स फॉर अ एंड बेरिंग पाइप। सो इक्वेशन फॉर दिस पाइल इज अ क्यू यू इज इक्वल टू क्यू पी, मतलब कि जितना ऊपर से लोड आ रहा है उतना ही नीचे स्ट्रेटम से लोड जाएगा, तो वो है एंड बेरिंग पाइप, राइट। तो एंड बेरिंग पाइल जो होती है वो कॉलम की तरह वर्क करेगी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है फ्रिक्शन पाइप। तो आप फिगर में भी देख सकते हो कि फ्रिक्शन पाइप, ये फ्रिक्शन के थ्रू उसका लोड ट्रांसफर करती है। सो व्हेन अ लूज सॉइल एक्सटेंड टू अ ग्रेट डेप्थ पाइल्स आर ड्रिवन अप टू अ सच डेप्थ दैट फ्रिक्शन रेजिस्टेंस डेवलप्ड, ठीक है। हम लोग ऐसी डेप्थ तक उसको प्रोवाइड करेंगे कि जहाँ पे फ्रिक्शन रेजिस्टेंस डेवलप होगा, राइट। सो साइड्स ऑफ टू दस पाइल इक्वल्स टू अ लोड कमिंग ऑन अ पाइल्स एंड फ्रिक्शन पाइल्स आर यूज व्हेन अ हार्ड स्ट्रेटम इज अवेलेबल एंड एट अ ग्रेटर डेप्थ, ठीक है। जो ग्रेटर डेप्थ पे हमें अगर हार्ड स्ट्रेटम मिल रहा है तो वहाँ पे हम लोग फ्रिक्शन पाइल यूज़ करेंगे। और फ्रिक्शन पाइल क्या करता है, फ्रिक्शन जो डेवलप्ड होता है, फ्रिक्शन रेजिस्टेंस, उसी से लोड जो पाइल का होता है वो रेजिस्ट होता है, राइट। उसका इक्वेशन हो जाएगा क्यू यू इज इक्वल टू क्यू एस। सो यहाँ पे क्यू यू क्या होगा, अल्टीमेट लोड, एंड क्यू एस क्या होगा, स्किन फ्रिक्शन, राइट। सो टोटल फ्रिक्शन रेजिस्टेंस कैन बी इंक्रीज्ड इन अ फॉलोइंग वेज। सो कैसे हम लोग फ्रिक्शन रेजिस्टेंस इंक्रीज कर सकते हैं, यहाँ पे जो फ्रिक्शन आ रहा है, फ्रिक्शन रेजिस्टेंस, तो उसको इंक्रीज कैसे कर सकते हैं। तो फर्स्ट है बाय इंक्रीजिंग द लेंथ ऑफ अ पाइल, हम लोग अगर पाइल की लेंथ इंक्रीज कर दे तो उसकी वजह से फ्रिक्शन रेजिस्टेंस इंक्रीज हो जाएगा। सेकेंड है बाय इंक्रीजिंग द डायमीटर ऑफ द पाइल, जो डायमीटर ऑफ द पाइल होता है अगर हम लोग उसको इंक्रीज कर देंगे तो फ्रिक्शन रेजिस्टेंस और डेवलप्ड होगा। बाय मेकिंग अ सरफेस ऑफ अ पाइल रफ, पाइल की जो सरफेस होती है अगर उसको हम लोग रफ बना दे तो फ्रिक्शन रेजिस्टेंस थोड़ा हाई हो जाएगा। बाय प्लेसिंग द पाइल क्लोजली, जो पाइल्स डिफरेंट डिफरेंट हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं उसको अगर हम क्लोजली प्रोवाइड करें, नज़दीक नज़दीक प्रोवाइड करें, तो उसका फ्रिक्शन रेजिस्टेंस ज़्यादा हो जाएगा। उसके बाद आएगा बाय ग्रुपिंग द पाइल, अगर पाइल्स को हम लोग ग्रुपिंग कर देंगे तो
और फ्रिक्शन रेजिस्टेंस ज़्यादा हो जाएगा। सो एंड बैरिंग पाइल एंड फ्रिक्शन पाइल, ये दोनों हम लोगों ने देख लिए। सो ये दोनों जो है वो हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ पाइल बेस्ड ऑन अ मेथड ऑफ लोड ट्रांसफर में भी कंसिडर कर सकते हैं। ठीक है, तो कैसे लोड ट्रांसफर करता है, एंड बैरिंग पाइल्स जो होती है वो कॉलम की तरह एक्ट करती है और डायरेक्टली नीचे लेटरल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। ठीक है, एंड उसका जो नीचे का पोर्शन है और वो डायरेक्टली लोड ट्रांसफर करता है। और फ्रिक्शन पाइल कैसे लोड ट्रांसफर करती है, थ्रू द फ्रिक्शन रेजिस्टेंस। ठीक है, उसकी साइड में जो फ्रिक्शन रेजिस्टेंस क्रिएट होता है उसकी वजह से लोड ट्रांसफर होता है। सो गाइज, यहाँ पे हम लोग आज का लेक्चर ख़त्म करते हैं। अगर आपको कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है रिगार्डिंग टुडेज लेक्चर, देन यू कैन कॉल मी एंड आस्क मी। थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग दिस लेक्चर।